अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है, तबीयत ठीक है, खैर खैरियत से हैं। अभी हम घर से निकले हैं थोड़ा सा वॉक करने के लिए। ये आप देख सकते हैं, ये खूबसूरत खेत हैं सिब्बी के। अभी इनके ऊपर हल चलाया गया है, ये ज़मीन के ऊपर। अभी इसमें जो ना सब्ज़ियाँ और ये सब्ज़ियाँ काश्त करेंगे और ये और जवार। ठीक है, ये मेरे साथ बच्चे भी हैं, वो भी आए हुए हैं, अभी देख सकते हैं। ये देखें बच्चे, क्या नाम है आपका? आयमा। कहाँ जा रही हो? हम लोग वहाँ जा रहे हैं। आप क्या कर रही हो? मुक्कादार। क्या नाम है आपका? मुक्कादार। कौन सी क्लास पढ़ती हो? केजी। अच्छा, अभी कहाँ जा रही हो? उधर। आप कहाँ जा रही हो? हाँ, मैं घूमने जा रही हूँ। अच्छा अच्छा, ये कैसा इलाका है? ये खूबसूरत अच्छा है इलाका? अच्छा, खूबसूरत इलाका है जी। बच्चों से आप लोग ने सुना। अच्छा, खूबसूरत इलाका है। आगे हम जा रहे हैं। अभी सूर्य ढलने में भी थोड़ा सा वक्त बाकी है, आधा घंटा है शायद। तो अभी कुछ ये खेत खलियान घूमते हैं यहाँ पे। खूबसूरत ये इलाका है सिब्बी का, और बस बेहतरीन इलाका है। हम शाम को वॉक करने के लिए यहाँ पे आते हैं।